मिठू पगला आओ बेटे आओ बुआ आओ मिठू उधर मत जा मिठू उधर नीचे गिर जाएगा बेटे इधर आ जाओ बुआ आओ बेटे इधर आओ मिठू इधर आओ बेटे उधर किनारे मत जा मिठू इधर इधर पगला इधर उधर क्यों जा रहे हैं पगला बोल पगला आओ मिठू आओ बेटे आओ बुआ आओ बेटे हाँ ना आओ पगला देखना मैं मिठू कैसे उठा सकता हूँ ऐसे ऐसे पगलू है पगलू मिठू उठवारी बदमाशी करेगा नो नो बेटे ऐसे ऐसे नहीं उठाना चाहिए मिठू को ऐसे बुलाना चाहिए आओ ना बेटे आओ शायद चलो पगला घर चला पगला घर चला बेटे घर चला बउआ